तो ये थोड़ा सा पेड़ पौधा है, ये देख लो। ब्लॉगिंग की शुरुआत गुड मॉर्निंग होगी है। गुड मॉर्निंग की होगी, बोलो ही मोड़ो हो गयो, 9 बजन चालिए है। तो चलो आगे चला, फिर तुलसी माता का दर्शन भी कर लो। गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो कैसे हो आप सब? आई होप ऑल आर यू डूइंग वेल। राम राम सारा ने क्या लगे था मेरी अंग्रेजी और हिंदी, कमेंट करके ज़रूर बताइयो। स्माइल आई कौन आई वह भी ज़रूर बताइयो। और आज ब्लॉगिंग में थोड़ा चेंज है। रोज़ मैं थाने भाई रूटीन की दिनचर्या दिखाऊँ, तो आज मैं थोड़ा सा छोटा रूप दिखाऊँगा अभी वो। हालांकि चैनल में चेंजिंग कौन करूँगा तो ब्लॉगिंग ही रोज़ की, लेकिन आज थोड़ा सा कि सिंपैथी तौर पर या फिर थोड़ा दिल दुखियो है बिंग तौर पर थार सके थोड़ा सो की शेयर करूँगा, क्योंकि आप लगभग पिछला 4 महीनों जुड़ रहा आपस में, तो थार सके भी शेयर कर। तो पहले तो बनाऊँ मैं थोड़ा मालपुआ, और सब्जी बन गई है, हम सब्जी खाऊँ। देखो आज थोड़ी सी बनाई है, बिकॉज ज़्यादा कोई भी सब्जी है ज़्यादा लगातार खा लेवा तो भी उग जावा, तो भिंडी मोस्टली अमुम रोज़ की लगभग बनने लग रही है। तो अब ओ मालपुआ रोक करूँ मैं, फिर थारूँ मिलूँ। तो मालपुआ की ग्रैंड लाग गयो, कढ़ाई चाले है मालपुआ पर, तो मालपुआ की हालत इसी होगी। तो बिगड़ सुधारन खातर अब मैं बैटर भी तो बने पड़े है, तो गुलगुला काटने की प्लानिंग कर ली। अमूमन रोज को काम है जी मालपुआ काटना, फिर भी कदी कदी दिमाग शांत ना हो या भाजा दौड़ ज़्यादा हो तो मैं अपना गृहिणी हो शो काम कर लिया है रोलगी दौड़ा रो। जदीद का किचन में आवे जन को बिल्कुल दिमाग सेट करके आना चाहिए, इन्हें बिने फालतू चीज़ों पर ध्यान ना देगी, सिर्फ कॉन्सट्रेट खाने पर होना चाहिए। पर मैं थोड़ी सी विचलित हो रही हूँ। तो आज आप बात करा कढ़ाई की, सगलंग भांत की कढ़ाई चलने लग रही है, शायद वह छोटा रूप आने लग रही है थार तक, तो संकेत भी हो उसके भी थे, थोड़ा सचेत हो जो। सब मोस्ट इम्पोर्टेंट कढ़ाई चलना रही है चैनलों पर, अकाउंट पर, मतलब लोगों का, क्योंकि लगभग इंस्टा का अकाउंट है लोगों का बेबी बंद होने लग रहा है। क्या वो के वजह किया होने लग रही है, पर सब बड़ो मतलब जगह की अटैचमेंट है जगह सके बंग सके, अगर कोई घटना घटी तो है तो बस शायद ज़्यादा औखी लगे। तो बिंग वजह मैं थोड़ी दिमाग ख़राब कर रखे आपको। हालांकि मैं एक छोटी यूजर हूँ, मैं कोनी मतलब कि नहीं इतो कर सकूँ, पर मैं जितो मतलब आपका था नहीं लगे अभी मेरे से आगे कुछ जुड़ा जितना लोग है बिता तो मेरी बात नहीं समझे। तो अपने परिवार और जो को चैनल है बंग सगे भी कुछ इसी घटना घटे तो गी के बंगी पूछेगी सारी वीडियो 1 महीने को बंगो मतलब सारो चैनल डैमेज हो गयो। मैं बहु मिली हूँ मतलब फ़ोन पर ही बातचीत हुई है बिंग अकॉर्डिंग भी काफ़ी टाइम हूँ मैं जुड़ना। तो प्रमोट की बात वार तो देखो कदी के नहीं करवाई जवार है नहीं, मैं कर दी वार मैंने भी कर दे वार, पर कोनी वो अपन तब एक रिश्तो अंदरूनी रिश्तो है। पर जब बंग सा जुड़ी हूँ तो मंठा है भी बाँ आपके चैनल ने एक कुकड़ी आपका अंडा किया से हुए बिया से हुए, तो जब 1 महीने को सारों की बैक गई है तो बड़ो दुखद है। मनाया पड़े नहीं हाँ। तो मैं यहाँ चाहूँ भी थे एक विजिट जरूर कर गया यो भी भरपाई कौन कस कहाँ पा और कौन भी थे बने रुपया दे दियो तो बांगो 1 महीने की भरपाई हो जाए। नहीं मैं बने पत्थूँ भी पत्थ कौन करना चाहूँ भी इसी फालतू चीज़ों प्रति भी चलो ठीक है, अगर कोई देना हो है तो सिंपैथिक तौर पर जिया मैंने दुख हुए है तो देने दे इसके हैं भी जगह प्यार करा आपा, तो अगर अपने वजह की अच्छा होने लगे तो आप कर सका, पर नहीं बने विपत कौन करना। हालांकि भी बहुत पढ़िया लिखा बहुत पहुँचड़ा है, पर थारो भी एक फर्ज मने भी हाँ इतना टाइम हो जुड़े भाई थारे एंटरटेनमेंट खातर तो क्यों करने लाग रही है भी दिन रात तो कंटेंट ढूंढने लाग रही है। मेहनत बहुत करे बे जगह मतलब भाई जी है बे ठीक है एडिटिंग वगैरह करे, पर जी दीपू है तो वह जी जान लगा रखे है मंठा है भी खातर बिंगो चैनल की तो है जितो बिंगो बेटो गति की इंपॉर्टेंट है बितो भी खातर बिंगो चैनल इंपॉर्टेंट है। क्योंकि मैं जी साहबा जुड़ी हूँ जितनी बातें करी है तो
दूसरी बात रवीना जका वांगा सिस्टर है बाने भी हैप्पी बर्थडे भी लेट भी थोड़ा लेट हो गया आपा क्योंकि बहुत दुख 2 दिन तो सदमे में रहा। मैं भी बाने दिलासा जरूर दी भी हाँ ठीक हो जाएगा पर अंदरों तो थाने बिठाए भी वो चैनल बंदे खातर कितो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हुए भी दिन रात खाणो पीणो की कौन सूझे उठते सोनते जागते हर भगत मतलब कमेंट का रिप्लाई और हर चीज़ नयोपन सोचणो है नहीं भी मेरे तो क्या मैं तो चलो ब्लॉगिंग करूँ भी मेरी ही थिंक है इसी भी तरीके की मैं इनमें ही कंफर्टेबल हूँ भी मैं इतने में ही थार मुँह पर स्माइल लियास को मंठा है तो मैं वो भी तो ही करूँ पर वे तो बहुत इन्हें बिन्ने खोजबीन भी बहुत ज़्यादा मतलब आगे बढ़ चुके हैं ये चीज़ ने लेके। अब दिमाग पर वो चैनल हैवी भी बहुत हो चुकी है तो मैं यहाँ चाहूँ भी थे एक विजिट जरूर कर गया चे मेरे कहने पर करियो पर एक विजिट जरूर करियो मैं कौन को वन फॉलो करियो वन सब्सक्राइब करियो थान अच्छो लगे तो थे जरूर करियो क्योंकि के किंग ही कौन करे आज मैं चलो के जो भी थे करियो थे कर मेरी बात रखने खातर करिएगा पर जन थान भी पसंद ही ना आसी तो थे जुड़ेड़ा कितो टाइम रहेगा बम है तो व्यूज खराब करना अच्छा है कि एक बस थे देखिए जागे ताकि थोड़ी बहुत तो भरपाई आप जितो उसके भी तो सहयोग बन देश का भी जक्की सोशल मीडिया में जुड़ना जक्की चीज़ भी रुपया दे के कौन भरपाई उसके सिर्फ आप मन देखिया हूँ ही बने मोटिवेट कर सका भी कम ज़्यादा थोड़ा व्यूज बढ़ेगा तो वे भी थोड़ा मोटिवेट होएगा। हालांकि बन जरूरत नीड को नहीं भी मैं खातर बोलूँ के क्योंकि भाई बहुत आगे जा चुके हैं पर पीछे बैकग्राउंड देखो कितना जबरदस्त यहाँ लगे सीनरी लगा रखी है पर वो आकाश है कितना सुंदर लगन लग रही है। ठीक है बात पर गौर करियो। अगर चैनल पर नया हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लियो पुराना हो तो भी सब्सक्राइब कर लियो क्योंकि मंठा एकर में तो कोई हर एक बंदो सब्सक्राइब करे कोई वो बहुत धीरे एक कर तो देख स्किप करेगो कि 1 महीने तो वीडियो ना आगे ला रहे कर सी फिर आगे भी सब्सक्राइब कर सी बिठाए आवे तो है ही वीडियो आगे सब्सक्राइब करने की लोड़ की है लेकिन जब थे वीडियो देखने लग गया जुड़ाव हो गयो तो कम रिश्तो तो आत्मिक मना लियो नहीं भी थे सब्सक्राइब करके याद रखो मन भी हाँ भी वीडियो आना रही है देखना है मैं लाइक करनी है कमेंट करनी है कुछ भी करना है भी जुड़ना है तो अगर मैं करन लाग रही हूँ तो थारो भी है थाने भी उम्मीद हुए भी थारो भी नाम आवे है नहीं वीडियो में थारा भी क्वेश्चन है जका आंसर हुए भी बहुत सारा दिमाग में जब वंदना जी को क्वेश्चन हो भी मैं बन चांद देखने के बारे में बताइए भी पहले दिन चांद देख लेगा घटन गलती मेरी भी रहेगी भी चौथे चांद के बारे में मैं 2000 दिन आ चीज़ें बता दी था ने लेकिन 30,000 दिन फिर मैं कोई पोस्ट कौन डाली तो 30 के दिन बता देती भी 30 को देख लियो या फिर तड़के अगर बाई चांस कोई चांद देख लिया तो थारे जेब में जहाँ रुपया सिक्का गालेड़ा होना चाहिए भी बाद में देखिए जहाँ दूसरे जाके सिक्का गलागे जेब में भी सिक्का बजा दी या फिर चिकनी मट्टी को दगड़ चक के वो फेंक दी पर ये चीज़ें मैं बीटे में बताई को नहीं तो वह मेरी गलती है नहीं पर बे तो बेचारा परेशान हो गया नहीं बामनीता कमेंट कर बस कटा के वजह स्किप हो गया तो यहाँ है कि अगर जुड़ गया तो देखो कंटिन्यू जुड़ा रहो है नहीं क्योंकि थाने अगर जे कहीं सीखने मिलन लाग रही है मूवी देखो गाना देखो आसे पासे हर जगह सब सोशल मीडिया बहुत फैल रहा है बहुत की देखो थे नहीं पर घटन घटा कोई ज्ञान को अगर मिलन लाग रही है या फिर सामाजिक जीवन जो दिनचर्या में घटित होने लग रही है देखो फिल्म देखने ला रहे हो भी गुंडा है मार दाड़े बे चीज रियल को नहीं है बहुत अमूमम ईशा ही हुए जगह फेक ही हुए तो बन देख गया अपन एंटरटेनमेंट करने लग रहे हैं तो एंटरटेनमेंट का सगा सगे कि सीखने भी मिलने लग रही है दुनियादारी सीखी जन लग रही है तो क्यों नहीं है नहीं तो फिर ठीक है सब्सक्राइब कर लियो और थैंक यू सो मच वीडियो मेरी देखने खातर और आई होप मैं सोचूं भी थे जरूर जाइए होगा एक बांग चैनल पर तो थैंक यू।